अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सर्दियाँ आ चुकी हैं, हर कोई नज़ला खांसी ज़ुकाम से परेशान है, इसलिए हम आपके लिए एक ऐसा कहवा लेके आए हैं जिसमें आपको एंटीबायोटिक खाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कुछ लोग एंटीबायोटिक खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते क्योंकि ये सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह होती हैं। वीडियो के एंड पे मैं आपको ये बताऊंगी कि इस कहवे का इस्तेमाल कैसे करना है। कहवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 4 कप पानी लिया है। इसमें लहसुन, अदरक, दालचीनी और लौंग ऐड करूंगी और इस कहवे को हल्की आंच पे पकने के लिए 15 मिनट के लिए रख दूंगी। इस कहवे को आपने इतना पकाना है कि ये 4 कप से 3 कप रह जाए। ये कहवा पक के 4 कप से 3 कप रह गया है। देखें इसकी रंगत कितनी अच्छी आई है। अब मैं इसमें 2 खाने के चम्मच शहद ऐड करूंगी। आप लोग गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कहवे का इस्तेमाल आप 3 दिन 5 दिन 2 टाइम कर सकते हैं। इससे आपका नज़ला खांसी ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये कहवा बच्चों को बना के दें और उन्हें सर्दी लगने से बचाएं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखिए, दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।